ट्राई करते हैं जी। अंडा टिक्की बनवा ली है हमने और अभी आपको भी बताते हैं इसका टेस्ट कैसा है। तो ये मैंने एक नवाला ले लिया, देख सकते हैं, और ये मैं अभी चेक करके आपको बताता हूँ। माशाल्लाह जी, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही आला टेस्ट है। शकील लाहौरी है, गोरी टाउन फेज़ 4A में। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट है। अंडा टिक्की भी बहुत ज़बरदस्त है, तवा टिक्की है, बहुत सारी चीज़ें हैं इनके पास मौजूद। आप आके ट्राई कर सकते हैं इनके पास।